So we were discussing potential energy, right? How do we find value of potential energy at various points, right? So topic was how to write potential energy. Potential energy. So we've taken two examples, I believe, right? A force was given, potential energy at a point was given, and we used to determine the energy at various points, right? Now, let us take a few more examples which are frequently asked in exams also. For example, spring. Potential energy of a spring. Of a stretched, compressed spring. Stressed or compressed spring. Okay. So suppose there's a spring, okay, and a block is attached to it. Force constant is K. It is stretched by a distance x. We have to find potential energy of the spring in this position. There's a spring of force constant K. It is either stressed by a distance x or compressed by a distance x. We have to measure potential energy stored in the spring. Question is clear? Hello? Chittesh, question samjha? Yes, sir. So, first thing is, can we determine potential energy at any point? Last lecture mein discuss kiya tha. Kisi position pe potential energy aap bata sakte ho kya? Nahi bata sakte. Kab bata sakta? Kavya, then can you write potential energy for a configuration? Sir, jab conservative force act kar raha hai. Spring force conservative hai. So potential energy role mein hai, picture mein hai. Aage. Pages turn karke dekho. Aap change in potential energy bata sakte ho. Potential energy you cannot. Potential energy batane ke liye kisi ek configuration ka potential energy aapko pehle se pata hona chahiye. Yes, right? Sir. Yes, sir. Haan. So wo to humko pata nahi hai. Usko side rakh dete. Let us say ye x1 se x2 displacement badhaya na. Pehle kitna tha distance? x1. X1 से X2 कर दिया, ये X2 हो गया, ठीक है, ये ब्लॉक यहां से आ गया, पहले कितना स्ट्रेस था, X1 was the stretch, initial stretch, and then it went to X2, तो अब आप बताओ, X1 से X2 जाने में, what is work done by spring force, ये आपको निकालना चाहिए, एक ब्लॉक है, वो स्प्रिंग है, वो इनिशियली X1 स्ट्रेस्ड है, yeah? Then उसको खींच के ब्लॉक का मैंने x2 डिस्टेंस पे देख लो तो स्ट्रेच x1 से x2 हो गया. व्हाट इज वर्क डन बाय स्प्रिंग फोर्स? हेलो, मैंने तो कुछ दिन पहले कराया था वर्क डन ड्यू टू स्प्रिंग फोर्स. मतलब नहीं पढ़ रहे क्या? तेज रिवीजन नहीं कर रहे, पढ़ नहीं रहे. Kavya, work done due to spring force. Half k x1 square minus x2 square. That's some numericals we can do. We have done some numericals also on this. Work kinetic energy theorem. Half k x1 square minus x2 square, and this is a question which is asked in school exams also. Sir, how to do that?
माइनस है या प्लस है सर? वर्क डन वाज हाफ के एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर, इनिशियल जो डिफॉर्मेशन है उसका स्क्वायर माइनस फाइनल का फाइनल डिफॉर्मेशन का स्क्वायर। बड़ा कंफ्यूजन होता है कभी, किसी बुक में यहाँ माइनस लगा होता है, यहाँ एक्स टू स्क्वायर माइनस एक्स वन स्क्वायर होता है। एज अ स्टूडेंट मुझे भी कंफ्यूजन होता था, याद नहीं रहता था, तो फाइनली आज याद रहता है, इनिशियल स्क्वायर माइनस फाइनल स्क्वायर। उल्टा है, बाकी सब जगह में चेंज कैसे निकाल दूँ, फाइनल स्क्वायर माइनस इनिशियल स्क्वायर, इसमें एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर करके दिखा देता हूँ वापस। सपोज एट सम इंस्टेंट डिफॉर्मेशन वॉज एक्स, राइट, तो उस पर फोर्स कितना लग रहा था, के एक्स इस डायरेक्शन में, थोड़ा सा और बढ़ाया मैंने डी एक्स, तो वर्क डन कितना हो गया उस छोटे से प्रोसेस में, माइनस के एक्स डी एक्स। वाई माइनस के एक्स डी एक्स, फोर्स इधर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट इधर है, तो के एक्स डी। सो टोटल वर्क डन कितना हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ माइनस के एक्स डी एक्स एक्स वन से एक्स टू, माइनस के एक्स स्क्वायर बाई टू एक्स वन से एक्स टू, अपर लिमिट डाली तो हाफ बाहर ले लो, एक्स टू स्क्वायर माइनस एक्स वन स्क्वायर, तो माइनस अंदर ले लो तो हाफ के एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर। ये भी हमने दो तीन दिन पहले एक दो लेक्चर पीछे छोड़कर हमने डिराइव भी किया था, और ये स्कूल एग्जाम्स में आता है क्वेश्चन। तो वर्क डन ड्यू टू स्प्रिंग इज हाफ के एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर, क्लियर? सर ये वाला वापस रिपीट कर देंगे थोड़ा। सी एम इज व्हाट टू फाइंड पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्ट्रेस्ड और कंप्रेस्ड स्प्रिंग, देयर इज अ स्प्रिंग ऑफ कांस्टेंट के, इफ इट इज स्ट्रेस्ड बाय अ डिस्टेंस एक्स, क्वेश्चन इज हाउ मच इज द पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड इन इट। तो प्रीवियस लेक्चर हमने डिस्कस किया था कि पोटेंशियल एनर्जी आप लिख ही नहीं सकते किसी, तभी लिख सकते हो जब आप एक कॉन्फ़िगरेशन की। सो हमने सोचा चलो वो जाने दो, कम से कम चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी करते, कब, जब x1 से x2 पोजीशन चेंज हो, डिफॉर्मेशन चेंज हो, पहले x1 था वहां से x2 चला गया, सो व्हाट इज चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द कॉन्फ़िगरेशन। तो उसके लिए मैंने वर्क डन ड्यू टू स्प्रिंग फोर्स निकाला, पहले जब x डिस्टेंस था तो फोर्स लग रहा था kx, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट dx आया तो kx dx वर्क डन, डायरेक्शन अपोजिट है माइनस साइन, वर्क डन इज इंटीग्रेशन ऑफ दैट, x का वैल्यू x1 से x2, दिस इज व्हाट वी हैव डन बिफोर, सो फाइनल आंसर है हाफ के x1 स्क्वायर माइनस x2 स्क्वायर, दिस इज वर्क डन ड्यू टू स्प्रिंग फोर्स, राइट? यस हाँ। नाउ चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज नेगेटिव ऑफ वर्क डन बाय कंजर्वेटिव फोर्स, राइट? यस सर। नेचुरली वी नो स्प्रिंग फोर्स इज अ कंजर्वेटिव फोर्स, सो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी इन दिस कॉन्फ़िगरेशन माइनस इनिशियल पोटेंशियल u2 माइनस u1 इज माइनस ऑफ हाफ के x1 स्क्वायर माइनस x2 स्क्वायर। दिस is for sure the change in potential energy of the spring when the block is moved from deformation x1 to deformation x2 is minus half k x1 square minus x2, isme koi galti nahi, but ultimately what we were trying to do, we were trying to write potential energy at a given point, ye kaise hoga, potential energy at a given point ka kaise niklega, तो पहले से कहीं का पोटेंशियल एनर्जी आपको पता होना चाहिए ना, हेलो यस सर, तो पहले से कहीं का पोटेंशियल एनर्जी आपको पता हो तब तो आप निकालोगे एक कॉन्फ़िगरेशन का पोटेंशियल। जैसे ऐसा कोई जबरदस्ती नहीं है, बट जैसे लेट अस अज्यूम When x is zero, जब डिफॉर्मेशन ना हो तभी एज्यूम कर लो पोटेंशियल एनर्जी जीरो, जबकि ऐसी कोई जबरदस्ती नहीं, देयर इज नो कंपल्शन, बट इफ यू रीड द टेक्स्ट बुक इट्स क्लियरली रिटन, इफ इफ पोटेंशियल एनर्जी इज टेकन एट जीरो व्हेन द स्प्रिंग इज इन इट्स नेचुरल लेंथ, ना तो कंप्रेस्ड है ना तो स्ट्रेस्ड है, तभी लेट अस एज्यूम इट टू बी जीरो, मतलब यहां पे जब अपने नेचुरल लेंथ में है तभी आप एज्यूम कर लो कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। तो
अगर नेचुरल लेंथ में जब है, जब पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, तब फिर आप एक्स का निकाल सकते हो। मैंने आपको एक पोजीशन का बता दिया पोटेंशियल एनर्जी, कौन से पोजीशन का, जब डिफॉर्मेशन कितना है इन इट्स नेचुरल। हाँ तो डिफॉर्मेशन कितना हो गया, डिफॉर्मेशन इज जीरो। सो जब डिफॉर्मेशन जीरो है तब पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। तो जब डिफॉर्मेशन एक्स है तो उस हिसाब से पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी। तो आपने कुछ नहीं कहना, सिर्फ यही फॉर्मूले मैं बोलूंगा आपको, इफ एक्स वन इज जीरो पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो, ये वैल्यू दे दिया आपने, एंड डिफॉर्मेशन इज चेंज टू एक्स, तो इस हिसाब से पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, लेट अस डिवाइड बाय यू। क्या आपको ये दोनों लाइनें समझ में आई? इफ आई एज्यूम, फर्स्ट स्टेप इज अजम्पशन, ये समझ लो आपको दिया होगा क्वेश्चन, नहीं भी दिया होगा स्कूल एग्जाम में कभी टीचर से मिस हो जाए तो आप खुद से एज्यूम कर लेना, इससे पोटेंशियल एनर्जी एंड इट्स नेचुरल लेंथ इज जीरो, सो एक्स वन इज जीरो व्हेन यू वन इज जीरो, राइट। आपको निकालना क्या है, पोटेंशियल एनर्जी जब एक्स टू का वैल्यू एक्स हो, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, यहां पर सब्स्टिट्यूट कर दो आप, यू टू कितना हो गया, U2 is U जो हमें निकालना है, U2 is U जो हमको निकालना है, U1 is 0 minus half के X1 था 0, X2 था X, so U is equal to minus minus plus half के X square, so potential energy of a stress स्प्रिंग और अ कंप्रेस्ड स्प्रिंग इज हाफ के एक्स स्क्वायर, इज इट क्लियर? सो दिस इज वन ऑफ द कॉमन क्वेश्चंस, मतलब आज दिन स्कूल एग्जाम्स है, हाफ के एक्स स्क्वायर। बट अगेन आई विल रिपीट, अगर कभी क्वेश्चन में लिखा हो कि एज्यूम द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द स्प्रिंग टू बी जीरो व्हेन एक्स वन इज इक्वल टू वन, फिर आप एक्स टू इज इक्वल टू टू पे निकालो, मतलब वन पे, यहाँ पे क्या है जीरो पे मैंने दिया ना जीरो, अगर वो कल को ऐसा बोल देंगे जब एक्स का वैल्यू वन मीटर हो, वन सेंटीमीटर हो, तभी एज्यूम करो पोटेंशियल एनर्जी टू बी जीरो, तो फाइंड पोटेंशियल एनर्जी एट टू सेंटीमीटर, तो यू हैव टू गो बैक टू दिस एक्सप्रेशन, बिकॉज हमारे पास चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालने का रूल है, पोटेंशियल एनर्जी निकालने का रूल नहीं है। पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए किसी एक पॉइंट पे बेंचमार्क आपको दिया होना चाहिए, राइट। इट इज एज गुड एज आप जहां पे भी बैठे हो अपने घर में, वेर एवर यू आर एट होम इन ए प्लेस, ये आपका घर है या जहां भी है, ठीक है, ये कहीं पे भी है, ये आपका घर है, मे बी थ्री स्टोरी बिल्डिंग है, यू आर सिटिंग समवेयर हियर, मैं आपसे पूछूं आप कितने हाइट पे हो, तो फ्रॉम वेयर विल यू मेजर, हेलो सर, ग्राउंड से। ग्राउंड क्या है आपके लिए, व्हाट इज ग्राउंड, इज दिस अ ग्राउंड, मे बी और थोड़ा नीचे होगा, देयर विल बी अ प्लेग्राउंड समवेयर, या बिल्डिंग स्टार्ट, वो मुझे कैसे मालूम चलेगा, तो दे ऑलवेज टिल फ्रॉम मीन सी लेवल, तो बोलते मीन सी लेवल को जीरो लो और फिर यहाँ की हाइट बताओ, राइट। आप कहीं भी जाओगे, पहाड़ पे जाते हो, कहीं भी नॉर्मल जगह पे भी रहोगे, आप प्लेटू पे रहोगे, तो हाइट लिखी होती है, वो हाइट कहाँ से मेजर करते हैं, दैट इज मेजर फ्रॉम मीन सी लेवल, तो एक रेफरेंस के लिए लिखा हुआ कि यहाँ को अगर जीरो मानो कहीं, तो एक पूरे वर्ल्ड में यूनिवर्सली एक्सेप्टेड लेवल है मीन सी लेवल बिजनेस, वो उसको जीरो एज्यूम करके हर जगह की हाइट दी रहती है। माउंट एवरेस्ट की हाइट 8,848 किलोमीटर मीटर है, 8,848 मीटर, वो कहाँ से मेजर किया, वो पहाड़ के नीचे से मेजर किया या कहीं और से मेजर किया, तो वो मीन सी लेवल से मेजर किया, हर जगह कोई भी हाइट मीन सी लेवल से मेजर करता है, राइट। तो पोटेंशियल एनर्जी का भी वही कहानी है, कहाँ से मेजर करना है, किस पॉइंट पे कितना लो, तो वो आपको बताया होगा कि ये पॉइंट पे इतना लो, जब एक्स का वैल्यू उतना है तो यू का वैल्यू, तो आपको इस पोजीशन में बनाना है, तो आपको ये यूज करना है। हाँ, कॉमन क्वेश्चंस में
हम लोग हाफ के एक्स को ऐसे चला लेते हैं जो नॉर्मल क्वेश्चन है, यूजुअल क्वेश्चन होंगे. बाय डिफॉल्ट इट इज अज्यूम्ड दैट व्हेन एक्स इज जीरो पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो. ओके समझा? यस सर. ओके ये हो गया. नाउ लेट अस अज्यूम, सॉरी लेट अस कैलकुलेट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. ये भी बुक में रहता है, स्कूल एग्जाम में पूछता हूँ. सर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ये कैलकुलेट करना है. ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ये ग्राउंड है. दो क्वेश्चन बनते हैं इसमें. एक नियर सरफेस ऑफ अर्थ, नियर सरफेस ऑफ अर्थ, फिर एक लार्ज डिस्टेंसेस भी निकालेंगे. तो ये समझो ग्राउंड है, इसको मैं ग्राउंड मान रहा हूँ. आई एम अज्यूमिंग दिस टू बी ग्राउंड. नाउ दिस एन ऑब्जेक्ट विच इज एट अ हाइट h. इसकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालोगे? क्वेश्चन समझा? ग्राउंड है, ग्राउंड जो भी है, मेरा मीन सी लेवल है या व्हाटएवर, देयर इज अ ग्राउंड राइट. उस ग्राउंड से एच हाइट पे एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है, मास इज m एंड एच इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू रेडियस ऑफ अर्थ. तो व्हाट इज इट्स पोटेंशियल एनर्जी? तो पहला क्वेश्चन है, कैन यू डिफाइन पोटेंशियल एनर्जी फॉर दैट ब्लॉक? क्या आप निकाल सकते हो? नहीं, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकाल, चेंज इन निकाल सकते हैं. तो आप एक काम करो, h1 हाइट से h2 हाइट तक लेके जाओ आप इसको. कहां तक? h1 हाइट से h2 हाइट तक. और मुझे बताओ व्हाट इज टोटल चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी? ये ब्लॉक को मैं h1 हाइट से h2 हाइट लेके, यहाँ से हाइट h1 था, यहाँ से हाइट h2 था, h1 से h2 लेके जाओ, बताओ कितना चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी? -half k h2 स्क्वायर -h1 स्क्वायर. क्या किया तुमने? ये स्प्रिंग थोड़े ना है जो k लगा दिया. क्या कर रहे हो? स्प्रिंग फोर्स की होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ यूज करना है सर. mgh h ब्रैकेट h2 -h1. चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज नेगेटिव ऑफ वर्क डन बाय कंजर्वेटिव फोर्स -mg, यहां से यहां ले गए, सो दैट इज h2 -h1. So, change, sorry, work done minus, minus sir, work done, मतलब इसका work done तो पहले से minus होता है ना, तो plus minus. हो जाएगा ना. हाँ, correct, my mistake. So, minus of minus mg h2 minus h1. So, mg h2 minus h1. This is final potential energy minus initial. So, this is change in potential energy. ठीक है? अब देखो, अगर आप ग्राउंड पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो एज्यूम करते हो, जैसे हम लोग कई क्वेश्चंस में कर लेते हैं, बाय डिफॉल्ट पोटेंशियल एनर्जी एट ग्राउंड लेवल इज कंसिडर्ड एज जीरो. मतलब अगर मैं h1 को जीरो ले लूं, ग्राउंड पे एज्यूम कर लूं ब्लॉक था, तब भी पोटेंशियल एनर्जी जीरो है. तो h2 का वैल्यू अगर h है तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो? सो potential energy will be U2 is suppose U, so U minus 0 is equal to MgH minus 0. So potential energy in that case would be MgH. Yes. Hello. So potential energy in that case would be MgH. Clear? Yes. Yes. Now, एक और कंफ्यूजन होता है, जूनियर क्लासेस में भी एक्सप्लेन किया होगा आपको. अगर ये एच नीचे जाओ तो ये ग्राउंड है, आप ग्राउंड के नीचे गए तभी क्या होगा? तो भी एमजीएच होगा या कुछ और होगा? सर एमजीएच ही होगा ना, माइनस एमजीएच हो जाता है. इसको अगर आप जीरो लेते हो, उसके नीचे जाओगे तो माइनस एमजीएच, ऊपर जाओगे तो प्लस एमजीएच.
सोचो क्यों? क्योंकि सर हाइट डाउनवर्ड्स है। साइन कन्वेंशन अगर आप फॉलो करोगे तो आप समझ जाओगे। अगर ये जीरो रेफरेंस लाइन है, इसके ऊपर मेजरमेंट प्लस होगी, नीचे नेगेटिव। बट अगर ना सोचो, आप यहां से जाओ तो नीचे जाते हैं तो वर्क डन ड्यू टू ग्रेविटी पॉजिटिव होता है। नीचे जाने पे वर्क डन ड्यू टू ग्रेविटी पॉजिटिव होता है, राइट? तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव हो जाएगा। अगर यहाँ पे जीरो है तो नीचे नेगेटिव हो जाएगा, माना समझिए, राइट? अगेन इस क्वेश्चन में भी कल को जेई में कोई क्वेश्चन आ जाए जिसमें बोलेंगे यहाँ पे जीरो नहीं लेना है एट अ हाइट 100 मीटर, जब हाइट 100 मीटर था तब का पोटेंशियल एनर्जी जीरो ले लो, तब क्या करोगे? तब फिर क्वेश्चन बदल जाएगा। क्या अभी क्वेश्चन चेंज हो जाएगा? फिर अभी आपको जैसे एच वन की जगह जीरो डाल, एच वन इज इक्वल टू 100, तो यू वन इज इक्वल टू 0, तो एच टू वहां पर पोटेंशियल एनर्जी, राइट? ऑल टुगेदर मैं आपको बार बार मैसेज ये दे रहा हूँ कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आप सर्टेनली सर्टेनिटी के साथ निकाल सकते हो, राइट? एग्जैक्ट पोटेंशियल एनर्जी आप कुछ बता ही नहीं सकते, वो तो एक रेफरेंस दिया होगा उन्होंने, नहीं दिया होगा तो कुछ डिफॉल्ट चलते हैं। जैसे स्प्रिंग अगर नॉन नेचुरल लेंथ में तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो, अगर ऑब्जेक्ट ग्राउंड पर रखा हुआ है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो, जैसे कुछ कुछ बने हुए रेफरेंसेस, बाकी आपको इमेजिन करना पड़ेगा, राइट? समझाना है? यस सर। हाँ, अब यही एक क्वेश्चन ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में भी मिलेगा आपको, फिर से ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, बट दिस टाइम एट अ पॉइंट, ये अर्थ है, एट अ पॉइंट एट अ डिस्टेंस ऑफ आर फ्रॉम सेंटर, आर बीइंग मच मोर लार्जर देन कैपिटल आर, कैपिटल आर है इससे बहुत ज्यादा है स्मॉल आर, यहां पे आपको ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। तो क्या करेंगे हम लोग, एक ऑब्जेक्ट है ऑफ मास 1 kg, समझो ये मास ऑफ अर्थ है, ये चलो ठीक है, मास ऑफ अर्थ ही लिखता हूँ। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है, ठीक है, मास ऑफ अर्थ है, ये m है, इसको r1 डिस्टेंस से r2 डिस्टेंस लेके जाओ। फोर्स कितना लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स, ये आपको पता है ना, ग्रेविटेशनल फोर्स का आर डिस्टेंस पे फॉर्मूला क्या होता है, जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर, रिमेम्बर 9th स्टैंडर्ड पढ़ा होगा ग्रेविटेशनल फोर्स। हाँ ठीक है, मैं बता देता हूँ, जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर, ये टॉपिक वापस से ग्रेविटेशन चैप्टर में अभी है, ये फिर से मिलेगा आपको, अब फिर से पढ़ा दूंगा मैं, अभी जस्ट पोटेंशियल एनर्जी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन करा रहा हूँ। So gravitational force acting between two masses when separated by distance r is g m1 m2 by r square. ये तो मालूम है gravitational force हमेशा attractive होता है। Yes. तो ये force लग रहा है इस block object mass पे, ठीक? इसको r1 distance से r2 distance में लेके जा रहा हूँ, यहाँ लेके जा रहा हूँ, ठीक है? R1 distance से r2 distance लेके जा रहा हूँ। आपको change in potential energy ऑफ कॉन्फ़िगरेशन निकालना है। सर वो जो नीचे वाला आर स्क्वायर है वो हमको कौन सा आर लेना है डायग्राम? डिस्टेंस, दो ऑब्जेक्ट्स, ये अर्थ है ये दूसरा, उनके बीच का डिस्टेंस अगर आर है तो उनके बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है वो है जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर। R डिस्टेंस होगा तो जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर, तो कभी R1 डिस्टेंस था उसको बढ़ा के हमने R2 डिस्टेंस कर दिया, तो यू हैव टू फाइंड चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, समझो ना, कभी R डिस्टेंस पे था, इंटीग्रेशन यूज करना है, कभी तो R डिस्टेंस पे था तभी उस पर फोर्स कितना लग रहा था, इतना लग रहा था, थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ा दिया dr, तो वर्क डन कितना होगा, then integrate from r equals to r1 to r equals to r2, hello sir, mujhe nahi aa,
डीडब्ल्यू लिख पाओगे आप? वर्क डन कितना होगा? अभी इस पे फोर्स लग रहा है, इस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लग रहा है जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर इन दिस डायरेक्शन। जब सेपरेशन आर है तो इस डायरेक्शन में फोर्स लगता है जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर। तो डी डब्ल्यू वर्क डन इन इंक्रीजिंग मूविंग इट बाय अ स्मॉल डिस्टेंस डी आर, वो बता पाओगे आप? अब एक मिनट बताओ, फोर्स वर्क डन तो बताओ, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट है उसमें फोर्स कांस्टेंट है, ये फोर्स मल्टीप्लाई बाय वो जो आपने स्मॉल दिया है। हां, सो स्मॉल वर्क डन वुड बी जी एम ई एम आर स्क्वायर डी आर, माइनस साइन आएगा कि नहीं आएगा? सर नहीं आएगा। आप इधर जा रहे हो, फोर्स इधर लग रहा है, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन होता है ना, फोर्स अट्रैक्टिव, माइनस साइन आएगा, यू विल हैव अ माइनस साइन। तो टोटल वर्क डन क्या आएगा? इंटीग्रेटेड फ्रॉम आर वन टू आर टू, सो टोटल वर्क डन इज इंटीग्रेशन फ्रॉम आर वन टू आर टू। सो माइनस जी एम ई एम कॉन्स्टेंट, वन बाय आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हुआ? इंटीग्रेशन ऑफ वन बाय आर स्क्वायर, वन बाय आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन तो बताओ। 1 by r square is r raised to minus